बेटा मम्मी आज मैं तेरे कमरे में सोऊंगी, तू पापा के कमरे में जाके सो। ओके वहाँ सो जाके ना उसके कमरे में सो रहे गुड नाइट पापा। गुड नाइट बेटा, गुड नाइट। कराटे सुनो ऐसे नींद नहीं आएगी तुम बकरड़ हो रहे हैं बिल्कुल अरे सुबह हो गई हरिओम। 5 बज गए। 5 बज गए उसके 5 बज गए 12 बजे